एवरीवन, वेलकम टू अन एकेडमी एंड आई होप एवरीबॉडी इज डूइंग गुड। सो आज हमने करना है एक नेक्स्ट चैप्टर एंड दैट इज न्यूट्रिशन इन एनिमल्स। बट उससे पहले लेट मी गिव यू माय इंट्रोडक्शन। माय नेम इज स्मृति एंड आई एम योर साइंस एजुकेटर ऑन दिस चैनल। दिस इज माय लिटिल इंट्रोडक्शन। आई हैव डन माय मास्टर्स फ्रॉम जामिया हमदर्द एंड माय बैचलर्स फ्रॉम दिल्ली यूनिवर्सिटी। आई हैव मोर देन 5+ एक्सपीरियंस एंड मेंटोर ओवर थाउजेंड्स ऑफ स्टूडेंट्स एंड नाउ आई एम हियर टू टीच यू साइंस। Okay, so today we're going to talk about, like I said, nutrition and animals. That is your chapter number 2. For all these 7 students, please listen to this carefully. Ye hai aapka chapter number 2 and we have already done chapter 1. Okay, so nutrition and animals, we are going to discuss it one by one. Theek hai? And chapter 2 hai ye aapka. Let's see aaj humne padhna kya hai. आज हमने पढ़ना है व्हाट इज एनिमल न्यूट्रिशन। सबसे पहले हम बेसिक से शुरू करेंगे, व्हाट इज एनिमल न्यूट्रिशन। Then we'll move on to what happens to the carbohydrates that we eat. Okay, different ways of taking food and digestion in animals. And last but not the least, digestion in human body. Okay, so these are all the things that we're going to discuss. Let's move on and let's see ki what is animal nutrition. Yes, animal nutrition hota hai basically whatever we eat is our nutrients. And nutrients are pure growth and development ke use karte, like we have studied in nutrition in plants also. So all animals require food for obtaining the energy. Why we eat food is because to get the energy. जो भी हम activities daily life में कर रहे हैं वो हम कैसे करते हैं? After getting the energy by eating the food, right? जो भी हम खाना खाते हैं उससे energy निकलती है, तभी हम बाकी activities perform कर पाते हैं day to day life में, ठीक है? So yes, all animals also require the food for the energy, growth and repairment of the damage parts and functioning of the whole body. Okay, so the process of taking food by animal and its utilization in the body is called the animal nutrition. What is the meaning of nutrition is simple. The process of taking in the food and then utilizing the food for our growth and development. That is known as nutrition. And if I'm talking about in animals, then it becomes animal nutrition. Okay, moving on. Plants can prepare their own food. Like we have discussed in chapter 1, plants make their own food and they are known as autotrophs. They are known as autotrophs. So you can say the mode is autotrophic. So they make their own food. So unka sort hai. Ab hume kya karna hai? We need food from somewhere. So either we are dependent directly or indirectly towards plants. So yes, by eating the plants or indirectly by eating the other animals that eat the plants. What do you understand by indirectly? या तो हम plants खाएं या तो हम उन animals को खाएं जो plants खाते हैं, ठीक है? Like we studied omnivores, carnivores, herbivores in heterotrophic nutrition, right? So ऐसे ही आपका हमने ये चीज nutrition in plants में पढ़ा था and now we're going to discuss animal nutrition in detail. Okay, let's see what happens to the carbohydrates. What happens to the carbohydrates? Now, basically, आपको पता है कि in the 6th class also we have studied कि what are the types of nutrients and how do we acquire them, क्या sources हैं, we have already discussed these, ठीक है? Nutrition, आपके nutrients कौन से हैं, nutrition क्या होता है, let me see कि आपको याद है कि नहीं, so first one is carbohydrates, I'm just going to write carbs, ठीक है, short पे, and then we have fats, then we have proteins, right? And then we have your vitamins and minerals. So yeah, these are all the basic nutrients that we need in day-to-day life. And in sabko milake we call it as balanced diet. Balanced diet hoti kya hai? Jab ye sare nutrients hum khate hai na proper amount mein, jo jitna chahiye utna hi khana chahiye. So yes, jab hum ye pura lete hai apni diet mein, ek per day ki diet mein, उसे हम कहते हैं बैलेंस डाइट। तभी वो बैलेंस डाइट होती है जब कार्ब्स और फैट्स उतनी अमाउंट में हो जितना हमें चाहिए, ना ज्यादा ना कम, ठीक है? प्रोटीन्स एंड विटामिन्स एंड मिनरल्स उतनी अमाउंट में होते हैं, उसे हम कहते हैं बैलेंस डाइट, राइट? अब नाउ यू नो कि जो कार्ब्स हैं, जो फैट्स हैं और जो प्रोटीन्स हैं, अब ये जो तीन चीजें हैं ना, ये बहुत अमाउंट में चाहिए होती है। दैट्स व्हाई वी कॉल देम मैक्रो न्यूट्रिएंट्स। लेट मी शो यू। यस, ओके, सो वी हैव सम मैक्रो न्यूट्रिएंट्स and then we have micronutrients.
Okay. So yes, the first one we have macro. Macro means big. So we need carbohydrates in a huge amount, fats, and then we have what? Proteins. Yes. Okay. Now micronutrients is something that we require in micro amounts. Okay, choti choti amounts. First one is vitamins, and the second one is your minerals. Now choti choti amount ka meaning ye nahi hota ki ye cheeze important nahi hai, ye bilkul important hai. Har nutrients ka koi na koi responsibility de rakhi hoti body ke andar. Now ye jo teen hai, carbohydrates, fats and proteins. Now this is used for the bodybuilding. I'm so sorry, let me erase this. Okay, so yes, like I said, this is used in bodybuilding. And fats use hote hain, aur ye bhi, ye dono use hote hain energy ke liye. Theek hai, ye dono use hote hain energy ke liye. Now micronutrients mein sirf vitamins and minerals aur ye use hote hain to protect the body. तो ह्यूमन बॉडी को प्रोटेक्ट करने के लिए डिजीज और वायरस और ये सब बैक्टीरिया, ये कौन आता है हेल्प करने? विटामिन्स एंड मिनरल्स ही हेल्प कर पाती बॉडी की इन सब में, टू फाइट द डिजीज एंड एवरीथिंग. ओके, सो टू प्रोटेक्ट द बॉडी विटामिन्स एंड मिनरल्स आर एसेंशियल, एंड कार्बोहाइड्रेट्स एंड फैट्स एंड प्रोटीन्स आर समथिंग विच आर रिक्वायर्ड फॉर एनर्जी एंड बॉडी बिल्डिंग. ओके, सो इनको थोड़ा ज्यादा अमाउंट में खाना होता है और माइक्रोन्यूट्रिएंट्स थोड़े कम अमाउंट में चाहिए होते हैं डे टू डे लाइफ में. ओके, कमिंग टू द टॉपिक. Yes, so like I said, what happens to the carbohydrates that we eat on a daily basis, rice ho, kuch bhi ho, we are taking it at breakfast, lunch, dinner, right, in huge amounts basically. Now when we talk about carbohydrates, what happens is the components of the food such as carbohydrates are complex substances which cannot be utilized by our body, so they are broken down into simple substance. Now we know that ki hum khate hain, we grind it and then wo andar jata hai hamare stomach mein. And then juices निकलते हैं, and then it gets digested, and उसके बाद energy निकलती है. The whole process we call it as respiration, right? You take in oxygen, glucose तो है ही अंदर, oxygen आपकी glucose को तोड़ता है, फिर आपकी energy निकलती है. That the whole process is known as respiration, right? But here we're talking about कि जो carbohydrates हम अंदर ले रहे हैं, that is very complex. काफी complex substance है आपका carbohydrates. उसको तोड़ना तो पड़ेगा क्योंकि बॉडी तो पचा नहीं पाएगी ऐसे कि सीधे खा लिया, सॉलो कर लिया, हो गया काम, राइट? सो कार्बोहाइड्रेट जो कॉम्प्लेक्स सब्सटेंसेस है, वी नीड टू ब्रेक देम इनटू पीसेस. ओके, सो द प्रोसेस ऑफ ब्रेकडाउन ऑफ कॉम्प्लेक्स कंपोनेंट्स ऑफ दिस फूड इज नोन एज डाइजेशन. सो डाइजेशन प्रोसेस आपका कुछ नहीं है, व्हेन यू ईट समथिंग एंड इट्स गेट ब्रोकन डाउन इनटू स्मॉलर स्मॉलर पीसेस, ठीक है, उसे हम कहते हैं डाइजेशन, सो दैट इजिली पच जाए और फिर हम उससे एनर्जी निकाल पाए, ठीक है. दिस इज द ब्रेकडाउन ऑफ कॉम्प्लेक्स सब्सटेंसेस, इज कॉल्ड डाइजेशन. नाउ देयर आर टू मेथड्स ऑफ डाइजेस्टिंग फूड, दैट इज योर फिजिकल मेथड कि हमने चू किया, अच्छे से ग्राइंड किया खाने को स्टार्टिंग में, लाइक वी आर ईटिंग समथिंग, लाइक आई एम ईटिंग अ स्वीट राइट, ठीक है, आई एम ईटिंग एंड आई एम ग्राइंडिंग एंड चूइंग इट सो दैट स्टमक में जाने से पहले उसका आधा काम तो यही हो जाए, ठीक है. आई हैव माई सलाइवरी ग्लैंड्स, वो सलाइवा थ्रो कर रहे हैं, मैं खाना को ग्राइंड कर रही हूँ, आई एम यू नो ग्राइंडिंग इट एंड चूइंग इट प्रॉपरली. हमें क्यों बोला जाता है कि खाना खाते वक्त पहली बात तो बोलो कम एंड दूसरी बात चू अच्छे से करो, ठीक है, उस पर भी आएंगे अभी, डोंट वरी, कि हमें क्यों नहीं बोलना चाहिए खाते वक्त. सो लाइक आई वॉज सेइंग कि हमें चू करते हैं, हम अच्छे से चू करते हैं, लाइक अच्छे से प्रॉपरली चू करके, सो दैट इट इज ऑलरेडी ब्रोकन डाउन इन टू पीसेस. खाने को पहले ही हम पीसेस में डिवाइड कर देते हैं अपने मुँह के अंदर, दैट इज स्टार्टिंग प्रोसेस. ओके, तो हमने चू किया, अच्छे से किया, दैट इज अ फिजिकल मेथड कि आपने स्टार्टिंग में डाइजेशन शुरू कर दिया सलाइवा के साथ मिक्स करके, उसे अच्छे से थॉरली चॉप चॉप अच्छे से ग्राइंड करके अंदर ही कर दिया. अब अभी भी काम नहीं पूरा हुआ है, अभी अंदर जाएगा फिर उसका काम पूरा होता है. ओके, सो यस, फर्स्ट इज फिजिकल मेथड, दैट इज चूइंग एंड ग्राइंडिंग ऑफ द फूड, एंड द केमिकल मेथड इज द एडिशन ऑफ डाइजेस्टिव जूसेस टू द फूड बाय द बॉडी इटसेल्फ. तो जो बाकी डाइजेस्टिव जूसेज आपके खाने के अंदर जुड़ते हैं वो आपके स्टोमक का प्रोसेस है. लेट्स मूव ऑन और देखते हैं आगे क्या बचा है. डिफरेंट वेज ऑफ टेकिंग फूड. अब एनिमल्स की बात करते हैं, ह्यूमन बॉडी पे हम बाद में आएंगे. एनिमल्स की बात करें तो सबका अलग तरीका है खाना लेने का, सबका अलग तरीका इन द सेंस
कि सब सम एनिमल्स दे फिल्टर टाइनी फूड पार्टिकल्स एंड फीड अपॉन देम वाइल सम सोलन द एनिमल्स एंड द प्रे अपॉन. लाइक कुछ तो सोलो ही कर लेते हैं अंदर ही, पूरा ही खा लेते बिना ग्राइंड करे, और कुछ क्या होता है सक करते हैं, कुछ सक कर रहे होते हैं खाने को. दे आर डिफरेंट मोड्स एक्चुअली, लेट्स डिस्कस वन बाय वन. द नेम ऑफ द एनिमल है स्नेल. दे हैव स्मॉल स्मॉल टीथ एक्चुअली. द काइंड ऑफ फूड दे ईट इज ग्रास, घास फूस खा लेते हैं वो. एंड द मोड ऑफ फीडिंग इज चूइंग. दे हैव छोटी छोटी टीथ एंड दे चू फ्रॉम देम. ओके, सो ये तो हो गया स्केल स्नेल की कहानी. ठीक है, कि चू करके दे ईट देयर फूड, और किस टाइप का खाना वो भी लिखा है. अब दूसरा देखते हैं कि फिर है हमारी एंट. फिर हमारी एंट, राइट. सो यस, एंट क्या कर रही है, इंसेक्ट्स खाती है वो. एंड देन स्क्रैपिंग, दिस इज स्क्रैपिंग लाइक स्क्रैचिंग इट एंड देन ईटिंग इट. ओके, ईगल फ्लैश खाता है, दे स्वॉलो. हमिंग बर्ड नेक्टर सक करती है, दैट इज द जूस, शुगरी जूस. ओके, जो लाइस है जूंक की जिसकी बात करते हैं, जो आपके आपने देखा होगा कि आई एम नॉट श्योर आपने देखा होगा, बट बालों में जो जूं होती है, जो नॉर्मली हम बोलते हैं डे टू डे लाइफ में, वो क्या करते हो, ब्लड सकिंग वो होते हैं एनिमल्स, ब्लड सकिंग पूरा सक कर लेते हैं. सो जो लाइस होता है वो ब्लड के लिए आता है एंड दे सक द ब्लड. ओके, इसलिए हमें बहुत प्रॉब्लम होती है व्हेन दे आर सकिंग द ब्लड. होते क्या है, लाइस जिंदा नहीं रहता, बट इन अ ह्यूमन हेयर दे कैन एक्चुअली स्टे अप टू 30 डेज, दे कैन लिव अप टू 30 डेज, बट जैसे ही वो बालों से निकलेंगे एक दो दिन में वो खत्म हो जाते हैं. तो इनकी ये कहानी है लाइस का, ये कि 30 दिन तक रह सकते हैं ह्यूमन हेयर में, बट जैसे आप बाहर डालोगे ना उन्हें, वो एक दो दिन में खत्म हो जाएंगे, क्योंकि ब्लड सक करने को नहीं मिलेगा. सो ब्लड काफी इंपॉर्टेंट है उनके लिए. वेन वी टॉक अबाउट मॉस्किटोज, वेन वी टॉक अबाउट मॉस्किटोज, सेम दे ऑल्सो डू द सकिंग फॉर द ब्लड. एंड बटरफ्लाई भी नेक्टर सक करती है, एंड हाउस फ्लाई डिकिंग मैटर पे ब्रूइंग करते हैं. ओके, सो डिकिंग मैटर पे ब्रूइंग करना है सिंपली उनको सकिंग और ब्रूइंग. लेट मी टेल यू दिस, मैं आपको दिखा देती हूँ, दिस इज द अदर मोड, ये भी आप देख लीजिए. उसके बाद हम बात करते हैं एक बाय एक मोड्स ऑफ द फीडिंग का क्या है. सो स्नेल का आपने देख लिया सकिंग, टेयरिंग, ठीक है, फ्लैश को टेयर करके भी खाया जा सकता है. Symphoning and sucking and your brewing. I'm going to tell this. Don't worry. So yes, ये थोड़ा extra इसमें है कुछ कुछ, like amoeba भी है इसमें, capturing and swallowing, and python snake भी swallow करता है खाना, सीधे swallow, like no grinding, सीधे अंदर. Okay, so like house flies का हम बोल रहे थे, brewing हो या siphoning हो या आपकी sucking हो, whatever it is, ठीक है, ये करते क्या है, they have a tube like structure. Basically what I'm talking about, they have a tube like structure and it goes and they suck. Whether it's nectar, whether it's blood, it's through your siphoning or you can say sucking basically. ठीक है, so there's a tube for the suction. होता क्या है कि इनके end में there's some saliva or something like that, वो mix होता है और उसको गाढ़ा कर देता है, सो दैट अच्छे से डाइजेस्ट हो जाए. ठीक है, बट वो स्टार्टिंग में कैसे ले रहे, फ्रॉम अ ट्यूब फॉर्म, ट्यूब फॉर्म में वो सक कर रहे हैं. हम तो सक नहीं करते ना हर चीज, लाइक इफ यू आर ड्रिंकिंग समथिंग दैट इज डिफरेंट, वी आर सकिंग इट फ्रॉम अ पाइप, राइट, सिमिलर टू दैट. बाकी खाना वी चू एंड ग्राइंड एंड देन इट एंटर्स टू आवर डाइजेस्टिव सिस्टम, राइट. ओके, सो इनका है सकिंग. ओके, स्टारफिश की अगर मैं बात करूं, इट इज़ अ मरीन एनिमल, एवरीबडी नोज दैन, एंड इट लुक्स ब्यूटिफुल, बट विच इज कवर्ड बाय अ हार्ड शेल एंड इट इज कैल्शियम कार्बोनेट. कैल्शियम कार्बोनेट का शेल बना हुआ होता है उनका, कैल्शियम का, ठीक है. सो इट हैज़ अ यूनिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन, यू मस्ट हैव हर्ड अबाउट दिस, कि होता क्या है कि जब भी उनका जो भी खाना है, उनका जो भी प्रे है, होता क्या है, दे ओपन अप देयर स्टोमक, दे ओपन अप देयर स्टमक एंड देन वो कैप्चर करते हैं धीरे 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 के अंदर ले लेते हो खाने को, फिर वो डाइजेस्ट होता है. सो व्हाट हैपेंस इज कुछ स्टमक सा बाहर निकलता है उनका, एंड देन दे कैप्चर इट एंड देन दे टेक इट अंदर ले लेते हैं उसे फिर, ठीक है. अब जैसे हम क्या, हम तो खाना खा रहे हैं, चू कर रहे हैं, अंदर जा रहे हैं, राइट, तो हमारे स्टमक बाहर निकल के नहीं ले रहा उसको, है ना. स्टार फिश में क्या हो रहा है, द स्टमक इज पॉपिंग आउट एंड इट इज यू नो कैप्चरिंग इट और फिर अंदर लेके इट स्टार्ट्स इट्स डाइजेशन प्रोसेस, ठीक है.
So what is happening is it is popping out its stomach through its mouth, surrounding the soft body of its prey. And the starfish, after capturing its prey, brings back its stomach inside its own body. So what is happening is it is a marine animal, but whenever it sees its prey, what happens is it pops out its stomach, captures the prey, and you know, brings back the stomach back inside the body. Okay, so this is how they capture their food, and this food is then digested slowly by the starfish and then slowly digest kar lete. Okay, so this is the mode of nutrition for the starfish. Let's move on, and we are coming to our topic, that is in human body, how the digestion works. Okay, so let me start. Let me drink some water first. Okay, so coming back to the topic, digestion in humans. Okay, so सबसे पहले हम खाते हैं खाना, and I have talked about all the nutrients as well. Okay, now the food components pass through the continuous canal and get digested in each compartment. अलग अलग compartment है हमारी body में for the digestive system, and अलग अलग के अलग अलग functions हैं. बट सबसे पहले शुरू करते हैं स्टार्टिंग बेसिक से, दैट वी टेक इन द फूड फ्रॉम द माउथ. हम अपने माउथ से खाना लेते हैं, एंड अलग अलग कंपार्टमेंट्स की तो बाद में बात करेंगे. जो पूरा कनेक्टेड है, दैट इज योर एलिमेंट्री कैनाल. इट स्टार्ट्स फ्रॉम हियर, ठीक है, यहाँ से शुरू होता है एंड एनस तक आपका जाता है. पूरा एलिमेंट्री कैनाल है जो अलग अलग कंपार्टमेंट्स के थ्रू जा रहा है और पूरे एंड तक जाता है. दैट इज नोन एज एलिमेंट्री कैनाल. स्टार्टिंग है एंड एंड तक आपके एनस तक पूरा जाता है. जब तक एक्सक्रीशन जहाँ पर है, हमारे ऑर्गन्स एक्सक्रीशन के लिए है, वहाँ तक आपका एलिमेंट्री कैनाल है पूरा. सो इट इज़ अ ट्रैक्ट ऑफ कैनाल रनिंग फ्रॉम द माउथ टू द एनस ऑफ ह्यूमन बीइंग वेयर डाइजेशन एंड एब्जॉर्प्शन ऑफ द फूड टेक्स प्लेस. लेट्स सी क्या होता है क्या नहीं होता. सो द एलिमेंट्री कैनाल कैन बी डिवाइड इनटू वेरियस कंपार्टमेंट्स. अब अगर मैं बिल्कुल डिटेल में ना जाऊँ, स्टार्टिंग में आपको पार्ट्स बता दूँ कि एलिमेंट्री कैनाल में बीच बीच आ क्या रहा है, बीच में है कौन से पार्ट्स. तो लेट्स सी कौन से पार्ट्स हैं. फर्स्ट इज बकल कैविटी. देन एसोफेगस, दैट यू कैन आल्सो कॉल इट एज फूड पाइप. या एसोफेगस, ठीक है, स्टमक. एंड देन वी हैव स्मॉल इंटेस्टाइन, लार्ज इंटेस्टाइन, एंडिंग इन टू द रेक्टम एंड द एनस. द लास्ट वन इज योर एनस. ओके, सो स्टार्टिंग फ्रॉम द बकल कैविटी इट गोज अप टू द एनस पार्ट. ओके, सो लेट्स फर्स्ट स्टार्ट एक बाय एक करके डिस्कस करते सबके फंक्शंस. एंड द मेन डाइजेस्टिव ग्लैंड्स व्हिच सीक्रेट्स द डाइजेस्टिव जूसेस, इनका काम है. अब आपको ये चीज़ तो पता है कि खाना अंदर चला गया तो स्टार्टिंग में ही सलाइवा ऐड होने लग जाता है. स्टार्टिंग में ही सलाइवा वाला जूस मिलने लग जाता है खाने के अंदर. एंड वी आर चूइंग इट, वी आर ग्राइंडिंग इट, बट आपको पता है कि इट बिकम्स ईजी. जब सलाइवा उसमें मिलता है तो इट बिकम्स ईजी, इट बिकम्स स्मूथ, फिसलन वाला, कि आराम से अंदर चढ़ जाए. अब आपने देखा होगा कुछ सूखी रह जाती है, ऐसा हो जाता है गला, राइट. अगर कुछ सूखी हो जाती है तो इट कैन यू नो अटक सकता है बीच में कहीं पर भी. सो ये काम पहले आपके माउथ में हो जाता है कि जो सलाइवा है वो अच्छे से मिक्स हो जाता है इन द ग्राइंडेड एंड जो चू कर रखा है आपने खाना. सो बेसिकली स्टार्टिंग फ्रॉम द सलाइवरी ग्लैंड्स, वो तो आपने देख लिया. स्टार्टिंग में जूसेस निकलना शुरू हो जाते हैं हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम में, starting from the mouth, okay, and then it goes up to your liver and pancreas. Liver bile juice nikalta hai, that is also very helpful in the digestive system. And pancreas aapka pancreatic juice nikalta hai. So liver bile juice nikal raha hai, pancreas pancreatic juice nikal raha hai, and gallbladder store kar raha hai. To सबके अलग अलग पार्ट्स है, ठीक है. और सलाइवरी ग्लैंड क्या कर रहा है, सलाइवा निकाल रहा है. ओके, दीज आर द मेन फंक्शन. की सबसे पहली बात तो है कि सीक्रेट कौन कर रहा है डाइजेस्टिव जूसेस डाइजेशन के लिए. मूविंग ऑन, ये जो मैंने आपको अभी बताया लिखा हुआ है, यू कैन नोट इट डाउन. द लिवर प्रोड्यूसेस द बाइल, द डाइजेस्टिव जूस दैट इज रिक्वायर्ड फॉर द ब्रेकडाउन ऑफ फैटी कॉम्पोनेंट्स ऑफ द फूड इन द ड्यूओडेनम. फैटी कॉम्पोनेंट, we all know, we have seen the nutrients. अलग अलग टाइप का खाना होता है, किसी में प्रोटीन ज़्यादा है, किसी में कार्बोहाइड्रेट ज़्यादा है, किसी में फैटी कॉम्पोनेंट बहुत ज़्यादा है.
तो फैटी कॉम्पोनेंट्स को डाइजेस्ट करने के लिए डाइजेस्ट जूस की बहुत जरूरत होती है एंड उसमें से है एक बाइल, ठीक है. एंड द लिवर ऑल्सो पोजेस द वाइटमिन एंड फैट्स एंड सिंथेसाइज द मेनी प्लाज्मा प्रोटीन्स एंड पेंक्रियाजिस को इम्पोर्टेंट ग्लैंड फॉर द डाइजेस्ट जूस. मैंने बोला है आपको पेंक्रियाटिक जूस कहाँ से निकलता है आपका, पेंक्रियास से. मूविंग ऑन, various processes involved in utilization of the food in humans are, अब हम थोड़ा ना प्रोसेस की तरफ चलते हैं कि बेसिकली स्टेप बाय स्टेप कि होता क्या, ठीक है. हमने पार्ट्स पढ़ लिए, कौन डाइजेस्टिव जूस दे रहा है, कौन शुरू हो रहा है, कहाँ से शुरू हो रहा है, we have talked about this, now let's go into details. Okay, first point, the process, तीन वर्ड्स ना हमेशा याद रखना, इंजेक्शन, डाइजेशन और एब्जॉर्प्शन, वो हाईलाइट कर रखे मैंने. फर्स्ट इज द प्रोसेस ऑफ टेकिंग फूड इन टू द बॉडी इज कॉल्ड इंजेक्शन. फर्स्ट इज द टेकिंग द फूड, जो आप इंजेक्ट कर रहे हो अंदर, दैट इज इंजेक्शन, दैट इज इंजेक्शन, दैट इज ओनली द टेकिंग ऑफ द फूड इन साइड. डन, फर्स्ट पार्ट डन, ठीक है. सेकेंड इज द प्रोसेस बाय विच द फूड कंटेनिंग लार्ज इनसॉल्युबल सब्सटेंसेस इज ब्रोकन डाउन टू स्मॉलर वाटर सॉल्युबल सब्सटेंस, दैट वी कॉल डाइजेशन. जो हमने स्टार्टिंग में पढ़ लिया, डाइजेशन इज समथिंग जिसमें पीसेस में ब्रोक हो रहा है उसका, जो सब्सटेंस है इट इज गेटिंग ब्रोकन डाउन टू छोटे छोटे पीसेस, दैट वी कॉल इट एज डाइजेशन. कि वो सॉल्युबल कॉम्पोनेंट क्यों लिखा हुआ है, यहाँ पर सॉल्युबल कॉम्पोनेंट क्यों लिखा हुआ है, सॉल्युबल का मतलब होता है कि वो बॉडी के अंदर सॉल्युबल हो, वरना उसको डाइजेस्ट करके कहाँ मैं फेंकूंगी, इनसॉल्युबल होगा तो, है ना. चलो, दे आर टू मेथड्स ऑफ डाइजेस्टिंग फूड जो कि हमने स्टार्टिंग में डिस्कस कर लिए, चूइंग एंड ग्राइंडिंग एंड डाइजेस्टिव जूसेस. व्हाट हैपेंस एट द लास्ट, the process by which the digestive food passes through the intestinal wall into the bloodstream is called absorption. Now what has happened is digestive khana to theek hai pach gaya, usse energy bhi to nikalni thi. Energy comes out in the form of ATP, endocyanin, triphosphate, right. So what is happening is us energy ko pahunchana bhi hota hai puri body mein. So last mein jo aapka digestion khatam hota hai, wo khatam hota hai small intestine. जो लास्ट डाइजेशन का प्रोसेस है, इट गेट्स ओवर इन स्मॉल इंटेस्टाइन, ठीक है. वो डाइजेस्ट हो जाता है, वो खाना का एब्जॉर्ब कर लेते हैं और फिर उसको पूरी बॉडी में फैलाना होता है, सो दैट आपकी फिंगर टिप्स तक एनर्जी पहुंची हुई है, ठीक है, फॉर ऑल दी एक्टिविटीज. तो यस, लास्ट स्टॉप होता है स्मॉल इंटेस्टाइन. जो अनडाइजेस्टेड होता है वो तो लार्ज इंटेस्टाइन में जाता है और वो बाहर आ जाता है एक्सक्रीशन में, उसके बारे में बात करेंगे. तो बेसिकली आपने खाना खाया और डाइजेस्ट हुआ, फिर उसको एब्जॉर्ब भी करना होता है. So the process by which the digestive food passes through the intestinal wall into the whole bloodstream, small intestine se puri body mein jayega, is called absorption. Us last process ko hum kahenge absorption. Okay. Continued. Isi ke aage jo process hai, process by which the absorbed, see we have seen what topic, first, second and third point humne discuss kar liya. Fourth point and fifth point. I am writing this for you so that you can make your points in the notes. The process by which the absorbed food is taken into the blood cells and used for the energy growth and development is called assimilation. Assimilation होता है आपका last stop, जो small intestine से जो खाना पूरा पहुंच गया आपके cells तक, उसे हम कहते हैं assimilation for the energy growth and development, whatever is required for the body, for the repairment, growth, development, energy, anything, right? तो उसे हम कहते हैं assimilation, उसे कहते हैं assimilation. वो जो खाना खाया है, जो खाना एब्जॉर्ब हो गया है, उसका निकालना तो है ही हमें एनर्जी, तो वो जाती पूरी बॉडी में. ओके, सो मूविंग ऑन, द प्रोसेस बाय विच द अनडाइजेस्टिव फूड इज रिमूव फ्रॉम द बॉडी इज कॉल्ड डाइजेशन. ओके, व्हाट इज डाइजेशन एंड इंजेक्शन में फर्क है. इंजेक्शन वॉज टेकिंग द फूड एंड डाइजेशन इज समथिंग कि अनडाइजेस्टिव फूड को अलग करना है, ठीक है. सो अब आपको पता है कि खाना जो डाइजेस्ट हो गया वो तो हो गया, इसमें से कुछ ना कुछ होगा जो बॉडी को रिक्वायर्ड नहीं होगा, कुछ सॉलिड फॉर्म होगा, कुछ अनडिजॉल्व फॉर्म होगा, ठीक है. अब उसमें से पानी और सॉल्ट को अलग करो और अनडाइजेस्टेड फूड को हमें बाहर फेंकना है बॉडी से, क्योंकि अब उसका कोई काम नहीं, जो एब्जॉर्ब करना तो कर लिया बॉडी ने, ठीक है. सो द प्रोसेस बाय विच जो अनडाइजेस्टेड फूड है इज रिमूव फ्रॉम द बॉडी इज कॉल्ड इंजेशन, या किसे डाइजेशन, ठीक है. सो आइजेशन और इंजेशन याद रखना, आइजेशन है लास्ट वाला मेथड जिसमें अनडाइजेस्टिव फूड बाहर निकल रहा है एंड इंजेशन है टेकिंग इन द फूड इनसाइड द बॉडी. ओके, सो लेट्स मूव ऑन एंड लेट्स सी द नेक्स्ट पार्ट. फर्स्ट पार्ट से शुरू करते, दैट इज द डाइजेशन.
ओके डाइजेशन. द कार्बोहाइड्रेट्स गेट ब्रोकन डाउन इनटू सिंपल शुगर कॉल्ड ग्लूकोज. सबसे पहली बात है कि आपके कार्बोहाइड्रेट्स क्या है, काफी कॉम्प्लेक्स है एंड दे गेटिंग ब्रोकन डाउन इनटू सिंपलर यूनिट्स जो कि आपकी ग्लूकोज है. ठीक है, जो कि आपकी ग्लूकोज. ठीक है, सो सिंपल सी बात है, आपकी जो ग्लूकोज है वो सिंपल यूनिट है, इसको और नीचे नहीं तोड़ सकते आप ग्लूकोज को. और ये है एक कॉम्प्लेक्स, कार्बोहाइड्रेट्स क्या आपके कॉम्प्लेक्स है. ठीक है, सो दिस इज द होल प्रोसेस. तो ऑब्वियसली बात है, जब आप किसी चीज को तोड़ोगे तो होगा क्या, वो अपने सिंपल यूनिट्स में टूटेगी ना वापस. जैसे कि अगर आपने इतना बड़ा ब्लॉक ले रखा है तो इट इज गेटिंग ब्रोकन डाउन टू छोटे छोटे पीसेज ऑफ इट. ठीक है, एंड इसको मान लो और तोड़ सकता है तो ये ऐसे बन जाएगा. अब मान लो इन छोटे पीसेस को मैं और नहीं तोड़ सकती, इन छोटे छोटे पीसेस को, व्हाट विल हैपन, आगे ब्रोकन डाउन नहीं होगा. तो दिस छोटे छोटे पीसेस आई एम टेलिंग यू, ये ग्लूकोज है. ठीक है, इनको और नहीं तोड़ सकते, ये सिंपल यूनिट ऑलरेडी है. ठीक है, ओके, सो मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट वन. सो द कार्बोहाइड्रेट्स गेट ब्रोकन डाउन इनटू सिंपल शुगर ग्लूकोज, व्हाइल फैट्स एंड फैटी एसिड एंड ग्लिसरॉल एंड प्रोटीन्स गेट ब्रोकन डाउन इनटू अमीनो एसिड्स. सब अपने ही यूनिट्स में टूटते हैं. अब प्रोटीन्स बने ही आपके अमीनो एसिड से थे, तो जब तोड़ने की बारी आएगी तो अमीनो एसिड से ही तो टूटेंगे. जिस चीज से वो बने होते हैं उसी में तो टूटेंगे वापस जाके, है ना. सो प्रोटीन्स टूटेंगे आपके अमीनो एसिड्स में ड्यूरिंग द डाइजेशन. सबके अपने कॉम्पोनेंट्स है, कार्बोहाइड्रेट्स अपने में टूट रहे हैं, प्रोटीन्स अपने अमीनो एसिड्स में टूट रहे हैं. दीज सिंपलर कंपाउंड्स आर इजिली एब्जॉर्ब बाय द वॉल्स ऑफ स्मॉल इंटेस्टाइन इनटू द ब्लड. तो जब ये टूट जाते हैं अच्छे से छोटे छोटे कंपाउंड्स में, तो इजिली एब्जॉर्ब हो जाते हैं क्या, स्मॉल बाय द वॉल्स ऑफ स्मॉल इंटेस्टाइन इनटू द ब्लड. ठीक है, तो होता क्या है कि जब इनको तोड़ दिया जाता है तो ये छोटे छोटे पीसेस में हो जाते हैं. अब इजिली स्मॉल इंटेस्टाइन को पचा सकता है, एब्जॉर्ब कर सकता है और ब्लड स्ट्रीम में पहुंचा सकता है. ठीक है, तो दिस इज द होल प्रोसेस. ओके, सो लेट्स मूव ऑन. एंड एज यू कैन सी एसोफेगस एंड यू हैव योर लिवर हेयर, देन वी हैव योर स्टमक इन द यू शेप, देन वी हैव गॉल ब्लॉडर जस्ट लिवर के नीचे है, पेंक्रियाज आप देख पा रहे हो यहाँ पर, देन वी हैव अ लार्ज इंटेस्टाइन, देन वी हैव छोटे छोटे इंटेस्टाइन ऐसे जो कॉइल्ड हो रखा है पूरा. विल सी द प्रोसेस, डोंट वरी. सेकेंड है आपका माउथ एंड बकल कैविटी जो शुरू हो रही है आपकी, जिसमें दांत वात सब, टंग एंड एवरीथिंग इज इन्वॉल्व. तो प्रोसेस ऑफ इंजेक्शन स्टार्ट, जो हमने सबसे शुरू में पढ़ा था, इंजेक्शन, डाइजेशन एंड एब्जॉर्प्शन. तो स्टार्टिंग फ्रॉम द माउथ और यू कैन से बकल कैविटी, एज वी इंजेक्ट द फूड द सलाइवरी ग्लैंड्स प्रेजेंट इन द माउथ स्टार्ट इट्स डाइजेशन प्रोसेस. लाइक आई सेड कि जैसे आप खाना शुरू करते हो सलाइवा निकलना शुरू हो जाता है एंड देन यू ग्राइंड एंड चू एंड देन इट गोज डाउन. ठीक है, सलाइवरी ग्लैंड सिक्रीट द वॉटरी लिक्विड नोन एज सलाइवा एंड व्हाट हैपेंस इज इट कंटेन्स अ डाइजेस्टिव एंजाइम. एंजाइम हेल्प करते हैं, जो सलाइवा है वो सिर्फ सलाइवा नहीं है, इट हेल्प्स इन द ब्रेकिंग ऑफ द फूड. ओके, दिस पार्शली डाइजेस्टिव फूड इज स्वॉलोड बाय द टंग एंड पास डाउन द ओसोफेगस फॉर द फूड पाइप. ओके, सो बेसिकली व्हाट हैपेंस इज जितना आपने मुंह से काम करना था ग्राइंडिंग एंड चूइंग वो आपने कर लिया, सलाइवा भी उसमें ऐड हो गया, वो उतना हो चुका है. अब होना क्या है, नीचे जाना है फूड पाइप के थ्रू. तो टंग हेल्प करता है सो दैट यू कैन इजिली स्वॉलो इट, जो भी बचा हुआ है मुंह में यू कैन इजिली स्वॉलो इट थ्रू द फूड पाइप. तो टंग बहुत हेल्प करती है. और उससे पहले मैं टीथ के बारे में बता देना चाहती हूँ आपको. वी हैव डिफरेंट काइंड ऑफ टीथ, मोलर, प्री मोलर, देन वी हैव कैनाइन एंड इंसिजर. ठीक है, उन सबकी लोकेशन आपको डायग्राम में दिख रही होगी. वी हैव मोलर्स एट द एंड्स, सो द फूड इज कट बाय द टीथ. ग्राइंडिंग वाले मोस्टली पीछे वाले दांत होते हैं आपके. ठीक है, आप खाते तो यू मस्ट हैव ऑब्जर्व कि आप यहाँ से मोस्टली ग्राइंड कर रहे हो तो, राइट. तो फूड इज कट बाय द टीथ इनसाइड द फूड एंड टीथ मैकेनिकली ब्रेक द फूड इनटू स्मॉल पीसेस. ओके, तो दीज टीथ वेरी इन द अपीयरेंस, ईच टूथ इज रूटेड इन द सेपरेट सॉकेट इन द गम. नाउ व्हाट हैपेंस इज आपके अलग अलग टाइप के टूथ हैं, अलग अलग उनके फंक्शंस भी है. तो सब बेसिक काम जो तोड़ने का काम होता है वो टीथ का ही होता है. ठीक है, ओके, टूथ डिके कैन बी प्रिवेंटेड बाय अडॉप्टिंग द फॉलोइंग मेजर्स. अगर आपको दांत बचाने हैं तो उनके क्या क्या मेजर्स हम कर सकते हैं. फर्स्ट इज वन शुड रिंस एंड क्लीन प्रॉपरली. कभी भी हम खाना खाते हैं तो हम हर बार तो टूथपेस्ट के साथ अप्लाई करके टूथब्रश तो कर नहीं पाते,
लाइक हमेशा कभी नहीं बोला जाता कि इतनी बार ब्रशेस करो, एटलीस्ट 2 times करना चाहिए डे में, सुबह और एक शाम को, राइट? व्हाट हैपेंस इज, पर आप खाना तो हर टाइम खा रहे होते हो, तो होता क्या, अगर आप छोटी सी टॉफी भी खाओ, चॉकलेट भी खाओ, दैट डजंट कम अंडर योर लंच और डिनर, बट यू आर ईटिंग इट फॉर लाइक स्नैक्स और समथिंग, तो दांत तो फिर भी काम कर रहे हैं आपके. सो हो क्या रहा है कि वो जमा हो जाता है, एंड वी डोंट वॉन्ट दैट कि आपका टूथ डिके शुरू हो जाए धीरे धीरे. सो वट हैपन्स इज यू कैन रिंस इट एंड एटलीस्ट क्लीन इट विद नॉर्मल वाटर, ठीक है, ताकि वो जो थोड़ा बहुत चिपका हुआ वो हट जाए. वी शुड क्लीन आर टीथ विद द हेल्प ऑफ दातुन एंड ब्रश एंड टूथपेस्ट. यू कैन से कि ट्वाइस अ डे वी कैन यूज योर टूथपेस्ट. वी शुड यूज डेंटल फ्लॉसिंग. अच्छा ठीक है, फ्लॉसिंग में ये है कि हर किसी को सूट नहीं करता रूट्स के हिसाब से, बट मैं इतनी एडवाइस नहीं दे रही आपको, बट डेंटल फ्लॉसिंग क्लीनिंग के लिए यूज करी जाती है, सो दैट टीथ के बिल्कुल बीच में होता है और जो ब्रश जहाँ पर पहुँच नहीं पाता उसके लिए फ्लॉसिंग करी जाती है, वो भी आराम से काफ़ी, ठीक है. ओके, इट इज स्मूथ बिटवीन द टू टीथ टू टेक आउट द ट्रैप फूड पार्टिकल्स. डर्टी फिंगर्स और अनवॉश्ड ऑब्जेक्ट्स मस्ट बी अवॉइडेड टू पुट इन, एंड वी शुड अवॉइड द यूज ऑफ स्वीट चॉकलेट्स एंड ऑफकोर्स स्वीट तो बहुत बच्चे होते हैं, एंड आई ऑल्सो लव स्वीट्स, बट एक कंट्रोल अमाउंट में खाना चाहिए, एंड जब भी खाओ तो रिंस करना मत भूलना ताकि कोई चीज़ चिपकी ना. This is the whole prevention you can adopt for the tooth decay. Let's move on and let's talk about your tongue. Yes, tongue helps us to speak, to talk, and also in the tasting, जो कि बहुत अच्छी चीज़ लगती है हमें. Taste sweet sweet चीज़ें, खट्टी चीज़ें, spicy चीज़ें, कितनी सारी चीज़ें हम taste करते हैं, and it has different flavors. और हर चीज़ को flavor हम ले पाते हैं, हर चीज़ को हम taste कर पाते हैं because of your tongue. ओके, सो वट हैपन्स इज, एज यू कैन सी, आपका जो पार्ट है टंग का जो एंड में है वहाँ पर बिटर टेस्ट ज़्यादा होगा, ठीक है. सौर वालों के लिए आपके जो सेंसर्स हैं वो यहाँ पर है, ठीक है, बिल्कुल एंड में, एंड सॉल्टी के लिए यहाँ पर है, एंड स्वीट वाला हमेशा स्टार्टिंग वाला ये वाला पार्ट होगा, ठीक है. सो बिटर, सौर, स्वीट, एंड ये सारे टेस्ट कर पाते हैं थ्रू योर टंग. बट ऑल्सो दिस इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट कि टॉकिंग एंड स्पीकिंग में भी टंग ही काम आती है आपकी. Okay, so these are all the different regions of your tongue. Let's move on. The food pipe, oesophagus. Now, it is a tube-like structure and it goes from your mouth to the anus. Okay? So, yes, food is pushed downwards. Now, what happens when you have eaten food, you have grind, now you have to go down. Food pipe is doing like this. Contraction, relaxation. Then, food move, atke na. So, food is pushed aise-aise-kar ke, taki wo neeche ja sake. So, if you imagine, I gave you a pipe. De di, और पाइप से मैंने बोला इस चीज़ को नीचे ले जाओ, तो आप करोगे क्या, वो थोड़ा सा मूव होते भी जाएगा, लेफ्ट राइट, रिलैक्स कॉन्ट्रैक्ट, ऐसे करके चली जाएगी, वो ज़्यादा स्पीड से जाएगी फिर, राइट. सो ये जो ऑल्टरनेटिव कॉन्स्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन होती है आपकी ओसोफेगस में, ये बहुत ज़रूरी है कि ताकि आपका खाना नीचे जा सके, ठीक है. दिस मूवमेंट इज ऑल्सो कॉल्ड पेरिस्टल्सिस. पेरिस्टल्सिस क्यों बोलते हैं, ये जो पूरी कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन हो रही है फूड पाइप की, इस मूवमेंट को हम कहते हैं पेरिस्टल सिस. अच्छा, कई बार आपने नोटिस किया होगा कि हम कई बार वॉमिट कर देते हैं. वट हैपन्स इज, कई बार क्या होता है, स्टमक आपका एक्सेप्ट नहीं करता वो खाना, एंड इट कम्स उल्टा ऊपर आता फूड पाइप से सीधे माउथ के तरफ. सो हो क्या रहा है, ये मूवमेंट उल्टी होती है, इसको हम कहते हैं एंटी पेरिस्टल, ठीक है, एंटी पेरिस्टल्टिक मूवमेंट कहा जाता है जब वॉमिट उल्टा खाना ऊपर की तरफ आ रहा होता है स्टमक से फूड पाइप के लास्ट एंड में, दैट इज योर माउथ, ठीक है. तो द चूट फूड दैट एंटर्स द ऑसोफेगस फ्रॉम द माउथ एंड इज पास डाउन द स्टमक एंड इज कॉल्ड बोलस, ठीक है. समटाइम्स फूड इज नॉट एक्सेप्टेड बाय आर स्टमक, सो इट इज वॉमिटेड आउट बिकॉज द फूड मूव इन द ऑपोजिट डायरेक्शन फ्रॉम द स्टमक टू द माउथ, इसको हम ये मूवमेंट कहते हैं, एंड दिस इज योर टू काइंड ऑफ मूवमेंट्स, ठीक है, peristaltic and anti-peristaltic. Let's move on to the next one. While eating, what happens is, अच्छा आपने ये चीज़ notice करी होगी, कई बार हमें बोला भी जाता है कि खाना खाते वक्त बातें मत करो, हमेशा बोला जाता है कि do not talk while you are eating something. ऐसा क्यों बोला जाता है, कई बार देखा होता है अगर हम बात नहीं मानते and we are talking and eating something right now, I am talking to you and I am eating, okay. So what happens is, आपकी food pipe and आपकी wind pipe, they are quite attached to each other, काफ़ी close range में है वो, तो विंड पाइप और फूड पाइप. अब विंड पाइप आपकी ओपन रहती है जब आप कुछ बोल रहे हो, सांस ले रहे हो, राइट. अभी आई एम ऑल्सो ब्रीदिंग एंड आई एम टॉकिंग टू यू. सो वट हैपन्स इज, आपकी जो विंड पाइप है और आपकी फूड पाइप है, दे आर क्वाइट क्लोज टू ईच अदर.
So the food pipe runs adjacent to each other and air and food shares a common passage in the throat. तो हवा और खाना एक ही कॉमन पैसेज ले रहे हैं. आपका हवा एंड आपका खाना एक ही कॉमन पैसेज आपका शेयर कर रहे हैं. सो व्हेन वी सोलो द फूड द फ्लैप जो फ्लैप लाइक वैल है आपकी वो क्या कर रही है जो वैवल है आपकी वैवल क्या कर रही है वो क्लोज कर देती है विंड पाइप को ताकि आपका खाना ना फंसे और वो पैसेज सिर्फ खाने के लिए जाए. होता क्या है एक फ्लैप लाइक वैवल होती है. सो क्या करती है इट क्लोजेस द विंड पाइप ताकि खाते वक्त सिर्फ खाना ही पैसेज से जाए और कुछ और हवा हवा ना जाए ताकि वो अटक ना जाए. ठीक है. सो फ्लैप लाइक वैवल क्रॉसेस द पैसेज ऑफ द विंड पाइप एंड गाइड्स द फूड इनटू द इट क्रॉसेस द पैसेज ऑफ द विंड पाइप एंड गाइड्स द फूड इनटू द फूड पाइप. सिंपल सी बात है खाना ले जाना है आपको फूड पाइप में. बट इफ वी लाफ एंड वी आर टॉकिंग वाइल ईटिंग तो आपकी विंड पाइप रिमेन्स ओपन. तब वो विंड पाइप ओपन रहेगी अगर आप खाना खाते वक्त बात कर रहे हो या हंस भी रहे हो तो. ठीक है. सो फूड पार्टिकल एंटर्स इनटू द विंड पाइप. ये हो सकता है कि आपका फूड पार्टिकल फूड पाइप की जगह विंड पाइप की तरफ चले जाए एंड उससे हो क्या सकता है हिकअप्स आ सकते हैं जल्दी जल्दी खाने से होता है एंड कफ आ सकता है चोकिंग हो सकती है ये तक हो सकता है अगर आप खाना फूड पाइप की जगह विंड पाइप में चला गया. तो सेम पैसेज है हो सकता है आराम से एंड गल्पिंग साउंड आ सकती है एंड कफिंग अ ब्लॉकेज दिख सकती है लाइक दिस. ठीक है. एज यू कैन सी हियर दिस इज द विंड पाइप एंड दिस इज योर फूड पाइप. जो आपका स्किन कलर में वो आपका फूड पाइप जो व्हाइटिश कलर में वो आपका विंड पाइप ट्रैचिया. ठीक है. सो व्हाट इज हैपनिंग इज दे आर एक्चुअली हैव द सेम पैसेज. ऊपर से जो माउथ का जा रहा है दे हैव द सेम पैसेज राइट. सो व्हाट हैपेंस इज अगर ज्यादा हुआ तो विंड पाइप में भी जा सकता है खाना अगर वो जो फ्लैप लाइक वैवल है उसने अगर डायरेक्ट नहीं किया खाने को फूड पाइप की तरफ. अगर आपका विंड पाइप खुल रखा है तो हो सकता है अगर आप हंस रहे हो और आप बात कर रहे हो खाना खाते वक्त और आपकी विंड पाइप ओपन है तो जा सकता है खाना. लेट्स मूव ऑन द स्टमक. अब बात करते हैं हम थोड़ा सा खाना नीचे की तरफ जा रहा है स्टमक की तरफ जो मेन चीज है. सो लेट्स सी कि वो होता क्या है. नाउ एज यू कैन सी इन द डायग्राम वी कैन सी अवर बैग लाइक स्ट्रक्चर एंड इट इज शेप्ड इन द यू शेप दिख रहा है आपको. इट इज द वाइडेस्ट पार्ट ऑफ द एलिमेंट्री कैनाल. एलिमेंट्री कैनाल जो मुंह से शुरू हुआ था एनस में खत्म हो रहा है उसका काफी बड़ा पार्ट है. एंड सेमी डाइजेस्टिव फूड फ्रॉम द ऑसोफेगस एंटर्स इनटू द फूड. अब जो आधा डाइजेस्ट तो यही हो गया था मुंह से ही अब जो बचा कुछ है वो स्टमक से होगा. ठीक है. तो चर्निंग ऑफ द फूड हैपेंस फॉर 3 आवर्स एटलीस्ट. 3 घंटे तक होता रहता है खाना टूटता रहता है और आपका पेट भी रिलीज करता है बहुत सारे डाइजेस्टिव जूसेस एंड म्यूकस भी रिलीज करता है और HCL भी करता है. बेसिकली व्हाट हैपेंस इज HCL एंड म्यूकस आपका पेट के वॉल से ही निकलता है. ठीक है. सो दीज टू थिंग्स आर वेरी इंपॉर्टेंट जो आपके पेट से ही निकलती है. इनर लाइनिंग जो है स्टमक की जो वॉल है इनर लाइनिंग सिक्रीट्स द म्यूकस हाइड्रोक्लोरिक एसिड एंड डाइजेस्टिव एंजाइम. वो जूसेस तो मैंने आपको बताई थी कि निकलते साथ साथ निकलते हैं HCL एंड म्यूकस. नाउ म्यूकस क्या करता है इट हेल्प्स यू कि आपके जो HCL जो एसिड है आपका वो आपको हार्म ना करे. नाउ वी ऑल नो कि HCL एक बहुत ही स्ट्रांग एसिड है. इट इज हेल्पिंग यू इन द डाइजेशन फॉर श्योर बट उसका pH लेवल बहुत ज़्यादा कम है pH लेवल एंड 1.5 pH दैट मीन्स इट इज़ अ वेरी स्ट्रॉन्ग एसिड. सो इसको कैसे बचाए अपने आप को कैसे बचाए HCL से. आपका पेट तो रिलीज कर रहा है HCL को बट आपको कैसे बचाया जाए HCL से. वो काम करेगा म्यूकस. फंक्शन ऑफ म्यूकस इज टू प्रोटेक्ट द लाइनिंग ऑफ द स्टमक फ्रॉम द एक्शन ऑफ HCL. ठीक है. ये मैंने हाईलाइट कर रखा है आप सबके लिए. लेट्स मूव ऑन टू द स्मॉल इंटेस्टाइन. नाउ इट इज योर जैसे कि आपने स्मॉल इंटेस्टाइन देखी है कॉइल अप हो रखी है अंदर ही अंदर जैसे कॉइल करके किसी ने फिट कर रखा है. सो इट इज अ हाईली कॉइल लॉन्ग ट्यूब विद द लेंथ ऑफ अबाउट 7.5 meters एंड द स्मॉल इंटेस्टाइन इज अ नैरो ट्यूब विच रिसीव सिक्रीशन फ्रॉम द लिवर एंड पैंक्रियाज. सो व्हाट इज हैपनिंग इज द स्मॉल इंटेस्टाइन है जो कि मैंने बोला वो लास्ट स्टेज होती है आपकी खाना पचाने की डाइजेशन की आपकी लास्ट स्टेज है. एंड व्हाट इज हैपनिंग इज कि जो भी खाना है इट इज गेटिंग एब्जॉर्ब्ड यहाँ पर एंड वो ब्लड स्ट्रीम में चले जाता है लास्ट में थ्रू योर स्मॉल इंटेस्टाइन. दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट. जो खाना लास्ट में पचना है वो स्मॉल इंटेस्टाइन में लास्ट स्टेप होगा आपका. एंड द कंप्लीट डाइजेशन ऑफ फूड टेक्स प्लेस इनसाइड द स्मॉल इंटेस्टाइन एंड द फूड कंपोनेंट्स आर आल्सो एब्जॉर्ब्ड हियर.
ठीक है. सो लेट्स सी, ये है आपका स्मॉल इंटेस्टाइन, एज यू कैन से हेयर पूरा कॉइल्ड अप हो रखा है अंदर ही, लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर को दिख रहा है हमें. ओके, सो अब एब्जॉर्प्शन यहाँ पर होती कैसे, जो खाना पच गया है, डाइजेस्ट हो चुका है, वाटर सॉल्युबल सब्सटेंस टू प्रोड्यूस एनर्जी फॉर द ग्रोथ एंड डेवलपमेंट, अब पहुंचाना है, एब्जॉर्ब तो करना ही है. सो यहाँ पर क्या होती है, विलीज होती है बहुत सारी. आप पिक्चर नीचे देख पा रहे हो, स्मॉल इंटेस्टाइन की वॉल्स में छोटे छोटे फिंगर लाइक प्रोजेक्शन होते हैं, छोटी छोटी विलीज होती हैं ऐसे. सो ये विलीज क्या करती है, काफी सरफेस एरिया बढ़ा देती है फॉर द एब्जॉर्प्शन, ताकि डाइजेस्टिव फूड का और हो सके. ठीक है, ये विलीज क्या हेल्प करती है, ये सरफेस एरिया ज्यादा प्रोवाइड करती है, सो दैट जो आपका डाइजेस्टिव फूड है वो और एब्जॉर्ब हो सके अच्छे से. तो ये विली हेल्प करती है जो आपको नीचे दिख रही है. सो विली पोजेसेस अ नेटवर्क ऑफ थिन एंड स्मॉल ब्लड वेसल्स का है क्लोज टू इट्स सर्फेस, एंड दीज ब्लड वेसल्स एब्जॉर्ब द डाइजेस्टिव फूड एंड ट्रांसपोर्ट इट टू द डिफरेंट ऑर्गन्स ऑफ द बॉडी वेयर दीज आर यूज्ड टू बिल्ड द रिपेयर द बॉडी एंड टू प्रोवाइड द एनर्जी. नाउ द थिंग इज हैपनिंग इज दे आर द ब्लड वेसल्स, एंड वट इज हैपनिंग, ये जो प्रोजेक्शन लाइक है ये सर्फेस एरिया दे रही है, ताकि जो आपका डाइजेस्टिव फूड ऊपर से आ रहा है वो अच्छे से एब्जॉर्ब हो सके, ताकि हम ब्लड स्ट्रीम में उसको पूरा पहुंचा सके. अब है क्या, इसको डाइजेस्टिव फूड को एब्जॉर्ब भी करना है, ठीक है, इसको एब्जॉर्ब करना है, फिर ट्रांसपोर्ट भी करना है. सो ये हेल्प कौन कर रहा है, ये हेल्प कर रहा है आपकी विलीज, ये हेल्प कर रहा है आपकी विलीज. ओके, और ये आपको फिंगर लाइक प्रोजेक्शन यहाँ पर दिख रही होंगी. लेट्स मूव ऑन एंड लार्ज इंटेस्टाइन की तरफ हम बढ़ते हैं. लार्ज इंटेस्टाइन क्या है, आपका बड़ा सा लार्ज इंटेस्टाइन आपको ट्यूब की तरह दिखेगा, लॉन्ग ट्यूब, ये कॉइल्ड अप नहीं है, ये ऐसे दिखेगा आपको. ठीक है, सो व्हाट इज हैपनिंग इज योर 1.5 मीटर लॉन्ग ट्यूब, इट इज वाइडर एंड शॉर्टर देन द स्मॉल इंटेस्टाइन. इट इज वाइडर बट इट इज शॉर्टर देन योर स्मॉल इंटेस्टाइन. भले स्मॉल इंटेस्टाइन आपको वैसा नहीं दिख रहा, बड़ा नहीं दिख रहा, बट इट इज कॉइल्ड अप और अंदर ही अंदर छुपा हुआ. तो लार्ज इंटेस्टाइन लिखते तो लार्ज है, बट ये एक लॉन्ग ट्यूब है एंड इट इज एक्चुअली शॉर्टर then small intestine. So the large intestine absorb the water. अब हो क्या रहा है कि आपका जो digestive खाना था वो तो हो गया, small intestine में क्या हो गया, वो absorb और blood stream तक पहुंच चुका है. ठीक है, this is our, ये blood stream तक पहुंच चुका है. अब large intestine का क्या काम है फिर मैम, large intestine का काम है जो undigested रह गया है उसमें से पहले तो जो बचा कुचा पानी वानी वो तो निकाल ले लो, पानी और सॉल्ट अलग कर. ठीक है, जो भी आप अनडाइजेस्टेड रह गया है उसमें से क्या करना है आपको, वाटर और सॉल्ट को अलग कर देना है. ठीक है, एंड उसके बाद लार्ज इंटेस्टाइन क्या कर रही है, बाकी बचा कुचा रिमेनिंग वेस्ट को रेक्टम में पास कर देती है, और रेक्टम में वो तब तक रहता है जब तक कि हम निकाल नहीं देते. हम एक्सक्रीशन करते हैं डेली प्रोसेस में, एक दिन ना करे प्रॉब्लम होने लग जाती है, ये जो वेस्ट मटेरियल है वो निकलना तो है ही बॉडी से, राइट. सो व्हाट इज हैपनिंग है, जो रेक्टम में वेस्ट मटेरियल रह चुका है, इट पासेस टू द रेक्टम एंड रिमेन्स देयर फॉर सम टाइम इन द फॉर्म ऑफ सेमी सॉलिड फैसेस. नाउ द मैटर इज रिमूव्ड फ्रॉम द एनस, एनस से निकल जाएगा आपकी बॉडी से बाय द प्रोसेस ऑफ डाइजेशन. ओके, सो दिस वॉज द होल थिंग. नाउ लास्ट टॉपिक इज योर डाइजेशन इन ग्रास ईटिंग एनिमल्स. अब जो ग्रास खाने वाले हैं लाइक यू काउ हर्बीवोरस है, तो व्हाट इज हैपनिंग इज वो क्या करते हैं, वो खाने को पूरा स्वॉलो कर लेते हैं पहले, दे स्वॉलो द होल फूड एंड फिर पेट से वापस वो मुंह में लेके आते हैं टू चू एंड ग्राइंड इट. दिस हैपेंस, इन्हें हम कहते हैं रूमिनेंट्स. ओके, लेट मी शो यू, दिस पार्शली रूमिनेंट इज पोजेसिव सेल्यूलोज डाइजेस्टिंग बैक्टीरिया. रूमिन इज व्हाट, पोजेसिव सेल्यूलोज डाइजेस्टिंग बैक्टीरिया होता है उसमें, विच ब्रेक डाउन द फूड बाय द फर्मेंटेशन. तो क्या हो रहा है उनके, लाइक फॉर एग्जाम्पल काओ, खाने का फर्मेंटेशन हो रहा है फ्रॉम द बैक्टीरिया रूमेन पोजेसेस, राइट. सो रूमेन पोजेसेस द सेल्यूलोज डाइजेस्टिंग बैक्टीरिया, डाइजेस्टिंग बैक्टीरिया होता है जो फर्मेंटेशन करता है खाने का, एंड दिस इज हाउ दे डाइजेस्ट देयर फूड. सो दिस प्रोसेस, दिस पार्शली डाइजेस्टिव फूड और ग्रास प्रेजेंट इन द रूमेन ऑफ द काओ इज कॉल्ड कट. जो पार्शली डाइजेस्टिव खाना रहता है, जो बैक्टीरिया उसको तोड़ रहा है, उसको हम क्या कह रहे हैं, कड, उसे कहते हैं कड. This curd is brought back into the mouth of cow from the rumen into the small lumps and animal chew it again and this process is called rumination. So basically ho kya raha hai, pehle to directly swallow kar liya. The food is not chewed completely and rumen possesses, ye ho kya raha hai yahan par, khane ko chew karane gaya aur andar bhej diya gaya. Let me highlight this, ek minute. So
These animals quickly swallow the grass and store it in the part of the stomach called rumen. ठीक है, रूमेन में वो फटाफट से क्या कर रहे हैं, उसको खा रहे हैं, उसको चू भी नहीं किया, जो सोलो कर लिया रूमेन में जाके क्या कर लिया उसको स्टोर. द फूड इज नॉट चूड कम्प्लीटली. अब रूमेन में क्या है, डाइजेस्टिंग बैक्टीरियाज है विच इज एक्चुअली ब्रेकिंग डाउन योर फूड, विच इज ब्रेकिंग डाउन द फूड थ्रू फर्मेंटेशन, थ्रू योर फर्मेंटेशन. ठीक है, अब जो पार्शली डाइजेस्टिव फूड है वो वापस मुंह में आता है, जिसे हम कर्ड कह रहे हैं, सेमी डाइजेस्टिव फूड, वो वापस मुंह में आ रहा है, फिर उसको वापस से क्या कर रहे हैं, वो चू कर रहे हैं एनिमल्स, एंड दिस हैपेंस अगेन एंड अगेन. तो बेसिकली हुआ क्या है, ये थोड़ा हमसे अलग है, हम क्या कर रहे हैं, हम पहले चू और पहले ग्राइंड कर लेते हैं. इसमें क्या हो रहा है, पहले दे सोलो इट, फिर रूमेन में जो डाइजेस्टिंग बैक्टीरियाज हैं उसको फर्मेंटेशन करके खाने को सेमी डाइजेस्टिव खाना बना देते हैं. फिर वो सेमी डाइजेस्टिव खाना आपका ऊपर आता है मुंह में, और फिर वो वापस चू करते हो, फिर वापस अंदर जाता है. This is how they digest their grass. Okay, they are known as ruminants. ये आपका rumen, इतना बड़ा, ठीक है, the digestive part है, reticulum, ठीक है, and then we have large intestine, small intestine है, and oesophagus, जो कि उनकी food pipe है, and mouth of course, ठीक है. Let's move on. And ये यहीं पर था, यहीं पर ख़त्म हो चुका है, and I hope आपको आज जो भी topics हैं वो समझ आए हों. Let me tell you about the Unacademy subscription quickly. So, plus subscription mein you get all the benefits by seeing the live classes from your home, ghar ke comfort se. Unlimited access hai to all the courses. Top educators se aap pad sakte hain is platform mein for all the subjects. Doubt cleaning sessions bhi hote hain. Exhaustive syllabus hai, toh matlab saare chapters aapke complete honge app mein. Mentorship and guidance bhi hai. And study material bhi aapko mil jata hai in the form of PDF format. प्रैक्टिस टेस्ट है, लाइव टेस्ट सीरीज एंड बैच कोर्सेज आर देयर. ओके, प्लस सब्सक्रिप्शन के बेनिफिट्स, ओके लेट मी जस्ट रिमूव दिस हाइलाइटर. प्लस के बेनिफिट्स जो है आपको मैंने आपको बता दिए, 3 months, 6 months, 12 months, कितने का भी ले सकते हो फॉर 6 to 12 क्लासेस. एज यू कैन सी यहाँ पर आपके प्राइजेस लिखे हुए, 6 months 10,000 है. तो जैसे आप मेरा कोड लगाते हो SM Rana, दिस इज माई कोड, SM Rana इज माई कोड फॉर गेटिंग 10% डिस्काउंट. तो आप कोई भी सब्सक्रिप्शन लो, आप ये कोड लगा सकते हो नीचे, ठीक है. एंड आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में आपको एक्स्ट्रा बेनिफिट्स दिए जाते हैं, प्लस के बेनिफिट्स के साथ साथ. इसमें क्या है, आइकॉनिक में प्लस के साथ साथ एक्स्ट्रा बेनिफिट्स हैं. सो आपको पर्सनल मेंटोर दिया जाता है, लाइव डाउट सॉल्यूशन होता है, वीकली रिपोर्ट्स पहुंचती है आप तक, पेरेंट्स का कनेक्शन रहता है थ्रू आउट, स्टडी प्लानर मिलता है, एंड ऑल द बेनिफिट्स ऑन द प्लस बेनिफिट्स. तो आपको सारा मिलता है आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में. इसके भी आप प्राइजेस यहाँ देख सकते हो, और यहाँ पर भी आप मेरा कोड लगा सकते हो. थैंक यू सो मच, आई होप यू रियली लाइक दिस सेशन. मिलते हैं अगली बार नेक्स्ट चैप्टर के साथ, ठीक है. डू रिवाइज द होल चैप्टर, मेक योर नोट्स, एंड लाइक द वीडियो, शेयर इट विद ऑल योर फ्रेंड्स. डू सब्सक्राइब द चैनल फॉर गेटिंग द न्यूली अपडेट्स, एंड प्लीज टेक केयर ऑफ योर सेल्फ. लेट्स क्रैक इट विद अनअकैडमी. बाय.